एक दिन देवीदत्त जोशी को कहीं एक मृत पक्षी मिला। उसने उसे अपने रुमाल में लपेटा और अपनी जेब में रख लिया। अगले दिन जब वह किशनपुर में महाराज से मिलने गया तो मरा हुआ पक्षी उसकी जेब में ही था। उसे देखकर बाबा ने पूछा, तुम्हारे जेब में क्या है? जोशी ने मृत पक्षी को बाहर निकाला और बाबा को दिखाते हुए कहा, मैंने इसे गिरफ्तार कर लिया है। बाबा ने कहा, इसे मुक्त कर दो। जैसे ही बाबा ने यह कहा, जोशी ने अपना रुमाल फैलाया और पक्षी उड़ गया। महाराज जी कई बार मृत व्यक्तियों को भी जिंदा करते थे। ये महाराज जी की कृपा ही थी जो लोगों पर और पशु पक्षियों पर भी बरसती है।